अस्सलामुअलैकुम जी, वेलकम बैक। कैसे हैं सब लोग? उम्मीद है खैरियत से होंगे। तो ये आज हमने एक ऐसी चेक किया है, तो इसका जो है ये ब्रेकर जो है वो छोटा लगा हुआ था 20 वाला, और जो कंप्रेसर था वो बड़ा था, तो इस वजह से ये गिर रहा था। तो हमने जो है वो ब्रेकर को चेंज कर रहे हैं। तो सबसे पहले इसकी ELC भी ऑफ़ की है, और फिर जो है उसको जो है वो वायरें रिमूव की हैं। पहले तो जो है वो 20 वाला लगा हुआ था, अभी हम जो है 40 वाला लगाएंगे। तो ये वाला है हैकर का। तो अभी इसमें इसकी वायरें वगैरह लगा रहे हैं। नीचे एक जो है वो कंडक्टर की सप्लाई है, और एक उसके साथ जो है वो टाइमर की सप्लाई है। दोनों लगा दी हैं अभी। तो फिर ऑन करते हैं। जो लोग नए हैं चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और शेयर करें। फिर मिलते रहेंगे नेक्स्ट वीडियो में। ओके, अल्लाह हाफ़िज़, सी यू, गुड बाय।